Hi everyone. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. My name is Pankaj Dhingra, and as you all know me by now, I am a proud FinTrammer. Welcome guys, welcome to the another episode of FinTram's ACCA Success Stories. Today, I'm going to be introducing you to a proud FinTrammer. Yes, my friend, I'm talking about Shreya today. Shreya, who is a proud FinTrammer, cleared her financial management and performance management in December 21 exam setting. Yes, my friend. And you know how much she scored? She scored 81 in financial management and 74 in performance management. Isn't that too good, my friend? Yes. And that is the reason, my friend, we thought that it is all the more a reason for her to be here and share her best practices, her strategy with all of us in terms of, you know, how she did, what she did. So, chalein, baat karein Shreya se in terms of, you know, what she has done. Yes, sir. But isse pehle, I really go on to her. Just subscribe to our channel, FinTram Global, for keep getting videos like this. Shall we go and jump in? Yes, sir. Alrighty. Hi, Shreya. Good afternoon. Hello, sir. Good afternoon. Thank you very much for joining today, beta. Thank you so much, sir, for giving me this opportunity today. Thanks to you. Arey Baba, 81 in financial management, 74 in performance management. Opportunity to bacche apne aap hi aani thi. We all want you to be here. And of course, share your learnings, share your experiences with all of us. And to the student fraternity at large, ताकि उन्हें भी पता चले and वो भी वो कर सकें जो श्रिया ने किया. Sir, it's all because of the blessings of our teachers. Blessings तो बच्चे हमेशा ही होंगी, but of course there is something that Shreya has done which is certainly worthwhile to share. और श्रिया उसके बारे में आज बहुत सारी बातें करने वाले हैं बेटा. Yes, sir, sure. सबसे पहले बच्चे जो मुझे लगता है सबसे important piece is to congratulate Shreya. Thank you, congratulations, Shreya, for really achieving this milestone, having these many number of marks in exams like this, in qualifications like ACCA, is not easy. So many congratulations. Thank you so much, sir. अब बहुत सारे बच्चे ना जो of course देखते हैं कि you know इतने सारे marks आ गए Shreya के, कैसे आए होंगे Shreya से, किसी तरह से हम बात कर पाएं, समझ पाएं, Shreya की strategy को adopt कर पाएं, हम उसे replicate कर पाएं. And what not, ये सारे सवाल बच्चों में होते हैं. तो मैंने कहा ठीक है, फटाफट से चलते हैं श्रेया के पास. अब हम श्रेया से पूछेंगे कि श्रेया आपने बच्चे ये कैसे किया, how did you know prepared, what all you did pre-exam, on the date of exam, how did you handle CBE and so on so forth. हम आज सारी बातें श्रेया से समझना चाहेंगे. तो शुरू करें श्रेया. Yes, sir. तो सबसे पहले श्रेया, you know, just for me to understand, how did you finally choose FM and PM as a subject? कितने exam अब तक आप दे चुके हो? Sir, ये तो मेरे first attempt थे, अभी starting ही है अभी FM and PM. These are the first two subjects. Okay, तो अभी शुरू किया आपने, registration ACCA का भी अभी लिया या आप पहले से registered थे? Sir, अभी लिया है मैंने, in August last year. All right, so effectively just got registered and you know the first two exams that were FM and PM. Yes. All right, and what have you done before this, as in isse pehle? Sir, I've done BCom and MCom from Delhi University. I completed MCom in 2020. Okay, very recent. So how did then, you know, question itself changes. How did you started off ACCA? BCom kiya, MCom kiya, and then you switched on to ACCA? Kya ACCA karna hai? No, sir. I was really very confused. After MCom, I was searching for all the professional courses that I can do. So I penned down all the options that were available. So like students ka hota hai na ki MCom ho gaya, ab uske baad commerce students are really very confused. So they have two things in mind, like CA, do CA or CS. But I was searching for something else. So I wrote down all the courses, like Indian and the foreign courses. And one of
them is ACCA. So I wrote all the things related to the subject, to all the courses, like what all things are there. And then I was still confused about the foreign courses, because there is some confusion in the students about the scope of foreign courses in India. So we are confirmed, like it's very certain about the Indian courses like CA and CS, everybody knows about it. But agar aap kisi se ye bol do foreign course hum kar rahe hain, so people not accept that thing. So that's the first thing. So I was confused. But after analyzing all these options, I decided that I have to do ACCA. Then I was confused about the scope. So one of my friend gave the numbers of FinTram, and I just called the institute. And there was so many confusions in my mind. And then ma'am se sari confusions apne clear kiye. I asked her about the scope of ACCA in India. So she said that, yes, don't worry about it. There is scope in ACCA. In Big Fours, you can get the jobs. In MNCs, you can get the jobs. And it's really very convenient. But I was very nervous at that time. So sari nervousness, jo bhi questions the, maine ma'am se sare discuss kiye, and she really helped me a lot. And ma'am ne hi mujhe ye suggest kiya tha ki beta, you have time, like now you can give the exams in December, so you have time, so prepare for two subjects for now, so choose any two subjects, prepare for that, and then you will get much time to study. So yes, so मैं कह सकती हूँ कि मैम ने बहुत ज्यादा हेल्प किया है दिस डिसीजन, बिकॉज विदाउट हर लाइक आई वाज कंफ्यूज्ड. सो सारी कंफ्यूजन्स क्लियर हुए मुझे फिनट्रैम में कॉल करके, एंड देन आफ्टर दैट आई चोज दीज टू सब्जेक्ट्स FM एंड PM, एंड देन आई स्टार्टेड विद दैट. सो लाइक आफ्टर द आई डिड द रजिस्ट्रेशन इन ऑगस्ट, सो रजिस्ट्रेशन भी प्रोसेस मेरा बहुत ईजिली हो गया था. कोई कंफ्यूजन्स नहीं था, मैम ने काफी हेल्प किया, एंड आफ्टर दैट रजिस्ट्रेशन के बाद आई गॉट द क्लासेस. सो व्हेन आई गॉट द क्लासेस आई वाज रियली एक्साइटेड, बिकॉज दैट्स समथिंग न्यू दैट आई हैव टू डू. सो आई स्टार्टेड विद ऑल द क्लासेस, आई स्टार्टेड वॉचिंग द क्लासेस, एंड देन आई स्टार्टेड प्रिपेयरिंग द स्ट्रेटजीज एंड ऑल थिंग्स. बट यस सर, सॉरी, मैं एक चीज जो मुझे लगी, नो ऑफ कोर्स, जो बहुत सारे बच्चों के दिमाग में भी होती है कि पहले अपने बी कॉम करी, फिर एम कॉम करी, एंड ऑफ कोर्स यू नो देन यू थॉट ऑफ डूइंग समथिंग डिफरेंट, एंड देन फाइनली चोज ऑन द एसीसी, एंड ऑफ कोर्स यू नो FinTram रियली हेल्प यू इन टर्म्स ऑफ टेकिंग दैट डिसीजन, व्हिच इज आई एम वेरी ग्लैड ऑफ. बट बेटे, इफ आई हैव टू रियली आस्क यू, एंड यू नो आई एम नॉट ट्राइंग टू डाइग्रेस फ्रॉम द डिस्कशंस दैट वी रियली नीड टू हैव टुडे, बट व्हाट इज वन थिंग दैट रियली यू नो अट्रैक्टेड यू टू एसीसी? यू नो ऑफ कोर्स मैं एक वो चीज जो मुझ आप जिसने आप जिसने मजबूर किया आपको कि मुझे सीए नहीं करनी है, मुझे एसीसीए करनी है, वो क्या चीज थी बेटे? सर, कन्वीनियंट बहुत ज्यादा है कोर्स, लाइक वी कैन गिव द एग्जाम्स व्हेनेवर वी आर प्रिपेयर्ड फॉर इट. सो इफ वी कैन गिव वन एग्जाम, लाइक इफ वी आर रेडी टू गिव प्रिपेयर वन एग्जाम, देन वी कैन गिव वन एग्जाम ओनली. एंड वन थिंग दैट आई फील दैट इट्स रियली वेरी गुड अबाउट इट is that there is no cramming in that. So when I was preparing for FM and PM, I was thinking just one thing, like I have to understand the concepts. I don't have to learn anything. Forget about learning. I don't have to write all these things. I don't have to cram anything. I just have to understand it. So that was something really very different. Because starting se jab se hum karte aate hain studies mein, to ye bahut zyada different tha. ये बहुत अट्रैक्ट किया मुझे इस कोर्स के लिए. And I couldn't agree more. Let me, you know, and this is something, you know, I keep saying when I'm, you know, of course, individually on the stage and talking through ACCA. तो मैं कई बार बच्चों को ये बोलता हूँ, again, some, you know, coming, you know, this coming from you as a student is something to be really, really relished. ACCA में एक खास तौर पे एक बहुत बड़ा एडवांटेज है स्टूडेंट्स के लिए, वो ये कि ACCA एक बहुत फ्लेक्सिबल कोर्स है, जैसा कि आपने कहा कि कन्वीनियंस है. मैं एक एग्जाम तैयार करता हूँ वो देता हूँ, एंड देन नेक्स्ट तैयार करता हूँ वो देता हूँ, एंड ऑफ कोर्स यू नो कंसीडरिंग कि ACCA में रटाफिकेशन नहीं होता है, तो बहुत सारे मेरे वो स्टूडेंट जो
जो रट नहीं सकते हैं, जिन्हें यू नो जिन्हें कॉन्सेप्ट समझ में आता है बट मैं लगता है कि मैं अपनी लैंग्वेज में लिखूं मुझे रटने से रट्टा नहीं लगेगा, यू नो, एंड सम ऑफ द इंडियन कोर्सेज रियली वारंट्स दैट टू हैपन, उसके लिए भी एक एसीसी एक बड़ा अच्छा वेन्यू जाता है. सो आई कंप्लीटली एग्री विद दैट एंड आई टेक certainly the compliment that you mentioned about the ma'am, the Pooja and the Swati in terms of, you know, what you said for Fintram, I really take yes, that sir. As a compliment in terms of, you know, team really doing a good job there and of course satisfying the students in terms of, you know, what they really need as an understanding for ACC. So really thanks yes, for that. Ab bachche hum aate hain strategy pe. Chalo, Shriya ka registration ho gaya, sab kuch, you know, aram se nikal gaya, registration ho gaya, you know, Shriya ko श्रिया ने चूज किया कि मैंने सर मैम एफएम देना है, पीएम देना है, बहुत अच्छी बात है. चलो श्रिया के पास क्लासेस आ गई. अब श्रिया ने काम करना है स्ट्रेटजी पे. श्रिया ने अगस्त, आपने अगस्त बोला राइट, आपने अगस्त में शुरू किया यस सर, और दिसंबर में आपने एग्जाम दिया. चार महीने आपके पास, 4 months. तो चार महीने में श्रिया ने दो सब्जेक्ट का बैंड बजा दिया. So what was the strategy, you know, for killing these two subjects in this short time? As I think चार महीने में दो सब्जेक्ट इज समथिंग, यू नो, आई वुड से टू बी अ बिग टाइम अचीवमेंट. सो व्हाट वाज द गोल्डन स्ट्रेटजी फॉर इट? ओके सर, पहले तो मैं बहुत ज्यादा नर्वस थी बिकॉज़ आई हैव टू गिव टू सब्जेक्ट्स एंड कंप्लीटली डिफरेंट कोर्स. सो अंडरस्टैंडिंग इज द फर्स्ट थिंग. वी हैव टू अंडरस्टैंड द एग्जाम पैटर्न, द सिलेबस एंड एवरीथिंग. सो फर्स्ट थिंग इज लाइक राइट ऑल दीज सोर्सेज. फर्स्ट अंडरस्टैंड द सिलेबस. यू हैव द टेक्स्ट बुक्स, यू हैव द क्लासेस विद यू. You have the notes provided to you with along with the classes. So keep it everything with you. And then write all the things that I have this. I have the classes. I have the notes with me. I have the textbook. I have the practice revision kit. So write all the things that you need to do. Then consider the timing. So like I had the 4 months time to cover the two subjects. So I thought that I could cover the syllabus in 1.5 months. And then I should do at least 2 revisions. So I planned accordingly. So pehle like 1.5 months mein, maine sara ek baar mein sara syllabus cover kiya tha, dono subjects ke liye. So go through each and every topic, understand all these things because we don't have to learn anything. So just understand, do the practice and the revision kit once and mark all these questions from the revision kit that were not clear at the first time, because if the questions that were clear for the first time, we don't need to do it again and we don't have much time for the revision later. So just take all these difficult questions and then after that plan the revision part. So after completing the whole syllabus, then if we have to do at least 2 revisions, I should say that for getting good marks, revision is really very important, because if we understand the concepts, we forget about it. And then it's very important. So then plan the revision. And like I can say, if a chapter is for 30 pages or we have 30 chapters, suppose, and we have 1 month's revision time. So divide it, 30 divided by 30, like per day. So it will be clear in my mind that there is 1 day and I have 1 chapter to do. So in this way, we have the long-term plan as well as the short-term plans. The per-day plan should be there. That is really very important, that what we need to cover per day. So that I did. Pura ek din mein mujhe pata tha ki like I have to cover half chapter or 1 chapter. So that's much I have to do. I don't have to study the whole day. I didn't study the whole day. 5 to 6 hours was just enough, but with a proper strategy and a plan like this. Because if we don't have a plan, then pura din bhi agar hum pad lenge to bhi marks nahi aa payenge. So first plan everything out like this and then do it according to the plan. And before exams, sara kuch hamare paas clear hoga. So we will feel much confident about it. So in this way, I prepared. So effectively, आपने मैं जैसा समझा हूँ, आपने दोनों सब्जेक्ट को चार महीने में अपोर्शन किया over a period of time. Yes, sir. With a view कि मेरे पास कुछ आखिरी के टाइम होना चाहिए दो टाइम रिवीजन के लिए.
यस सर, बैकवर्ड कैलकुलेशन करके आपने पर डे कैलकुलेट किया कि मुझे पर डे कितना कितना पढ़ना है, और 5 से 6 घंटे आपने दिए, पूरा पूरा दिन नहीं दिया है, 5 से 6 घंटे आपने दिए हैं इन टर्म्स ऑफ यू नो रीचिंग दैट एंड ऑफ कोर्स अचीविंग दिस एज अ टारगेट. यस सर. वाओ. बट बेटा 1.5 महीने में आप दोनों सब्जेक्ट के, जैसे आपने कहा कि मैंने दोनों सब्जेक्ट के सिलेबस एरिया खत्म कर दिए, तो आपने सारे सेशन सुन लिए थे, यू नो, एंड ऑफ कोर्स आई थिंक आई डोंट नो एफएम में ज्यादा सेशन है या पीएम में है, यू नो किस में ज्यादा सेशंस हैं. सो यू वेंट थ्रू द फिनट्रैम सेशंस इन टर्म्स ऑफ यू नो व्हाट दिशा मैम एंड विष्णु सर हैज टू गिव. सो यू कंप्लीटेड ऑल दी सेशंस इन दैट 1.5 months. Yes, sir. Sir, जैसे कि मैंने बताया था कि I have planned everything. So first thing that I need to do was to watch the classes. Like first watch the class and understand all these concepts because you need some guidance for that. अगर एक बार में पढ़ना start करते हैं तो समझ नहीं आती language में कि book में क्या लिखा हुआ होता है. So first watch the classes, understand everything, then go through the notes. जो classes में है उसको आप नोट्स के थ्रू कवर अप कर सकते हो, तो सारा एक बार में आपको क्लियर हो जाएगा. आफ्टर अंडरस्टैंडिंग द कॉन्सेप्ट्स देन गो टू द प्रैक्टिस इन द रिवीजन किट, देन प्रैक्टिस द क्वेश्चंस, एंड अगेन इफ समथिंग इज मिसिंग आउट, इफ सम कॉन्सेप्ट इज नॉट क्लियर, देन अगेन यू कैन गो थ्रू द क्लासेस दैट पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट, गो थ्रू द नोट्स अगेन, प्रिपेयर योर ओन नोट्स एंड स्टडी थ्रू दैट. और ये काम आप 1.5 से 2 महीने में कंप्लीट कर पाए? यस सर. वेरी वेरी गुड. एंड हाउ नाउ दैट यू नो यू नो आपने वो कंप्लीट करा इन टर्म्स ऑफ 1.5 से 2 महीने में आपने पूरा सिलेबस एरिया कंप्लीट किया, उसके बाद आपने क्वेश्चन प्रैक्टिस शुरू किया कि मुझे सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं, तो उसके बाद फिर मॉक एग्जाम पे आए कि अब मॉक एग्जाम देना है इन टर्म्स ऑफ यू नो क्लियरली हैविंग द सेंस ऑफ इट इन टर्म्स ऑफ यू नो हाउ द एग्जाम वुड लुक लाइक. सर लाइक ये जो एग्जाम पैटर्न है ना, इसमें सीबीई पैटर्न होता है हमारा, कंप्यूटर बेस्ड पैटर्न. सो देर आर सेक्शन सी क्वेश्चंस. इन सेक्शन ए एंड बी वी नो दैट देर आर एमसीक्यूज और द फिल इन द ब्लैंक्स टाइप क्वेश्चंस, सो वी कैन इजीली डू दैट. बट सेक्शन सी इज रियली वेरी इंपॉर्टेंट. दीज आर द लॉन्ग क्वेश्चंस. वी गेट द एमएस एक्सेल और द एमएस वर्ड शीट एंड वी हैव टू राइट द आंसर. But for section C questions, it's important to practice on the laptop. So cool. Practice on the MS Excel thing and MS Word, and we have to type the whole answer in that. So, उसके लिए भी time होना चाहिए proper. जब भी आप section C के like practice and revision kit करते हैं, तो उसमें आप जो भी solving करते, like MS Excel है, we have to calculate the NPV. So don't do it on the paper, do it on the laptop. So that you have a proper format for that. Prepare a format. Like I'll give you an example. So it's an NPV question. And we have to make some working notes. We have to calculate the sales, the variable costs, and calculate the working capital. So prepare a format on the Excel for the whole thing. Start with all these calculations. Like I have to write selling price, variable costs, and everything. Then I have to calculate NPV. Then in the working notes, prepare the format. If you have a format in your mind, in the exams, it will not be that much difficult. Because hame pata hai ki exam mein question agar NPV ka hi aana hai. And I know the format, so copy the format. Then use all the values that are given in the question and you can easily get the answer. So this is how we can practice the section C questions. And there are some MS Word questions. So if there is a question, then try to write the answers on the MS Word. And on the HECA website, there is a platform, CBA platform, to practice all these questions. So kuch time nikal ke aapko wo specially practice karna chahiye section C question. And I couldn't agree more on that. You know, I keep saying that like a broken record in all my sessions, and of course, you know, our teachers do that in their sessions, is that practicing the questions is the super important thing by your own hand. And you rightly said that, Shreya, ki ACCA ka practice platform hai. Us practice platform mein aapko actually mein question milte hain karne ke liye, jo ki exam scenario ko replicate karte hain, jaisa question aapko exam mein dikhai dene wala hai. To wahan functionalities bhi hain,
वही फंक्शनैलिटीज आपको काम करनी है जिसके लिए ट्रेन करते हैं हम लोग. सो वी हैव एंड आई एम श्योर यू वुड हैव गॉन थ्रू दैट ट्रेनिंग. सर जो सेशंस है ना उसमें एक सीबीए का सेशन भी था क्लासेस में. सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई वॉच्ड दैट, आई गॉट द आइडिया फ्रॉम देयर कि सीबीए में सारा सर ने भी एक्सप्लेन किया था, दिशा मैम विष्णु सर ने, कि उसमें क्या एक्चुअली में होता है सीबीए में, व्हाट ऑल फंक्शंस आर देयर, हाउ टू यूज ऑल दैट. एंड देन उसमें ये भी था कि आपको सेक्शन सी के क्वेश्चंस कैसे आने वाले हैं, कैसे आपको उसको गो थ्रू करना है. तो वो सारी चीजें आई गॉट द आइडिया फ्रॉम देयर एंड देन दिस वॉज इंक्लूडेड इन माई स्ट्रेटेजी दैट आई हैव टू डू दैट, आई हैव टू प्रैक्टिस. Very true. And you know, this is what you know I was saying that जो वो CBE की training है वो बच्चों के लिए इतनी helpful होती है in terms of giving them the perspective. और उसके बाद जो second level होता है, you know, it is like कि जो अब बच्चे जाओ ACC का practice platform खोलो और practice करने शुरू करो questions को. अपने हाथ से जितनी बार करोगे उतना confidence built up होगा. देखो concept and you rightly said Shreya कि देखो बच्चे एक बार syllabus area पढ़ लिया, questions देख लिए, अब अगर उन्हें अपने हाथ से दो चार पांच बार निकाल लोगे तो ये कॉन्फिडेंस लेवल आपका यहां से वहां पहुंच जाता है. तो यू नो इट रियली हेल्प्स यू इन टर्म्स ऑफ नोइंग कि अच्छा एग्जाम में ऐसे आने वाला है, ये आने वाला है, एंड हाउ आई एम गोना बी टारगेटिंग इट इज समथिंग आई हैव ऑलरेडी सीन. तो मेरे लिए कोई अननोन डेविल नहीं होने वाला है वहां पे, मैंने ऑलरेडी चीजें देखी हुई हैं. yes, तो आंसर करना मेरे लिए आसान हो जाएगा. यस सर. एंड जो भी डिफिकल्ट क्वेश्चंस है लाइक आई सेड बिफोर, सो उन पे आप एक मार्क बनाकर रखो कि ये कॉन्सेप्ट्स हमें क्लियर नहीं थे, सो वी कैन गो थ्रू दैट व्हेन I will be doing the revision part. और first time revision करने में भी अगर कुछ concepts में difficulty आती है, questions में आती है, so again mark those questions so that it will be clear to you in the second revision. So exams में फिर इतना problem नहीं आता है कि हमें सारा कुछ revise करना पड़ेगा on the exam day. So we'll be much confident कि हमें सब कुछ पहले से ही आता है, सारा prepared है before the exams. यहाँ पे रिवीजन सेशंस ने हेल्प किया आपको, बिकॉज़ यू नो आई नो दिशा मैम एंड विष्णु सर दे बोथ डेलिबरेटली गिव द रिवीजन सेशंस इन देयर मैराथन. तो यू नो डज दैट हेल्प यू इन टर्म्स ऑफ डूइंग द लास्ट मिनट रिवीजन दैट यू हैड टू डू? यस सर. सो वी कैन जस्ट वॉच द क्लासेस, रिवीजन क्लासेस, एवरीथिंग दैट इज कवर्ड फ्रॉम द स्टार्टिंग वी कैन सी इन द रिवीजन क्लासेस. लाइक रिवीजन इज रियली वेरी इंपॉर्टेंट लाइक आई सेड, सो यू हैव टू टेक द टाइम आउट. तो अगर एक क्लास भी आप देख लोगे तो उससे क्या होता है कि हमें रिवीजन नहीं करना पड़ रहा है, वी आर जस्ट वाचिंग द क्लासेस, टीचर्स आर एक्सप्लेनिंग एवरीथिंग एंड वी कैन इजीली ग्रैब दैट. सो इट्स रियली वेरी हेल्पफुल. And thanks for you know having those I would say as a feedback. So just to you know just for the student fraternity look to know, and main Shreya bhi aunga aapke paas in terms of you know asking you ki aapko kaisa laga in terms of you know these sessions, but in terms of you know what FinTram really offers in these sessions is that ek to bachche aapko syllabus area sessions milte hain jahan teacher aata hai pura syllabus area cover karta hai. yes. And of course kuch questions aapko practice karwata hai. to ek aapko syllabus area sessions mile FinTram ke sath. उसके बाद आपको मिलता है बच्चे जो हम बोलते हैं जैसे रिवीजन बूट कैंप, या हम यू नो इसे हम वीडियो एग्जाम किट भी कह सकते हैं, जहां पे टीचर आते हैं वो आपको बहुत सारे क्वेश्चन, द कॉन्सेप्ट क्वेश्चंस, कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चंस और पास्ट एग्जामिनेशन क्वेश्चंस भी खुद सॉल्व करवाते हैं इन द वीडियो फॉर्मेट. जो आप एग्जाम किट खुद लेते हो वो वीडियो फॉर्मेट में आपको बनी हुई मिलती है, जहां पे टीचर खुद सॉल्व करता है, गिविंग यू ऑल द टिप्स एंड ट्रिक्स दैट यू नीड फ्रॉम द स्टैंड पॉइंट ऑफ क्लियरिंग दिस एग्जाम. जब ये खत्म हो जाता है बच्चे तो आते हैं रिवीजन सेशंस. वो टीचर आपको लास्ट मिनट के लिए देते हैं, जब आपके लास्ट डेज हैं, जब मेरा परसों पेपर है, कल पेपर है, तो मैं आज कैसे रिवाइज करूं पूरे को. तो वो रिवीजन सेशन मिलता है जो आपको 3 घंटे 4 घंटे 5 घंटे डिपेंडिंग अपॉन कौन सा सब्जेक्ट है, उसमें आपको पूरा रिवाइज करा दिया जाता है इन टर्म्स ऑफ यू नो यू बी एबल टू रिवाइज एवरीथिंग व्हाट इज नीडेड, बिकॉज 100% रिवीजन तो पॉसिबल नहीं होती है. तो यू नो सम ऑफ द इंपॉर्टेंट रियल इंपॉर्टेंट एरियाज नीडेड टू बी पिक्ड अप और फिर उन्हें आंसर किया जाए, समझा जाए और ऑफ कोर्स यू नो रिवाइज कर लिया जाए, एंड देन यू आर रेडी फॉर योर एग्जाम टू रियली हिट इन ओवर देयर. एंड ऑफ कोर्स द सीबीई ट्रेनिंग कम्स द लास्ट पीस, जहां आपको सीबीई ट्रेनिंग वीडियोस मिलते हैं इन टर्म्स ऑफ यू नो हाउ वन शुड बी हैंडलिंग द सीबीई प्लेटफॉर्म. तो ये सब तो FinTram की क्लासेस में आएगा ही. और श्रेया मुझे इस पे आपसे भी पूछना है बेटे कि हाउ डिड दीज क्लासेस गो विद यू, यू नो व्हाट इज योर टेक ऑन दैट. आपने पढ़ी पीएम, पढ़ा एफएम, पढ़ा एंड ऑफ कोर्स यू स्कोर्ड व्हाट यू स्कोर्ड एंड ऑफ कोर्स वी आर समवेयर प्राउड ऑफ दैट टू, बट आपने हाउ डिड यू यू नो फाइंड दीज क्लासेस हेल्पफुल टू यू? सर दे वर रियली हेल्पफुल. लाइक when I started watching the classes, some topics are there that we have done in BCom or MCom, but still we have either forget about these
टॉपिक्स और कभी कभी कुछ मिसिंग आउट भी हो जाते हैं, नहीं समझ नहीं आता क्योंकि हमने थोड़ा सा ध्यान दिया होता है कि हमें क्रैम करना है एंड एग्जाम क्लियर करना है बस, अंडरस्टैंडिंग कोई बात नहीं अगर नहीं भी हुई तो स्टार्टिंग जब से हुआ था तो उसके अकॉर्डिंग वो कॉन्सेप्ट्स बहुत अच्छे से क्लियर होना स्टार्ट हो गया एंड देन आई डिड ऑल द क्लासेस एंड एवरीथिंग. तो जो जो न्यू न्यू कॉन्सेप्ट्स भी आए थे तो वो भी काफी अच्छे से क्लियर हुए थ्रू द सेशंस. एंड देन फॉर वन ऑफ द सब्जेक्ट्स आई डिडंट परचेज इवन द टेक्स्ट बुक, सो आई रेफर्ड द नोट्स ओनली. So that were provided along with the classes. So textbook के through भी जो notes थे उनके through भी काफी कुछ understanding मिली, बहुत सारा कुछ clear हुआ. And then there are many questions along with the notes. Notes में जैसे जो भी पढ़ाया हुआ था, so the teachers do the questions with you as well. So उससे भी काफी help मिलती है क्योंकि questions important है, आपने understand कर लिया concept. बट उसके बाद जब क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे उसमें से तब समझ आता है कि हमें वो समझ आया था या नहीं आया था. सो इट्स लाइक दैट. एंड देन इन द रिविजन पार्ट ऑल्सो आई फाउंड मेनी क्वेश्चन लाइक सेक्शन ए, सेक्शन बी, सेक्शन सी, ऑल टाइप्स ऑफ क्वेश्चन वर देयर. इन सेक्शन सी क्वेश्चन ऑल्सो लाइक प्रॉपर फॉर्मेट्स वर देयर. सो दैट वॉज रियली वेरी हेल्पफुल. And I wish Vishnu sir and Disha ma'am would have been here. I wish, and of course I'll certainly pass on the regards to them because you know that's what you know they have been up to, and you know we as a team are really up to because that's what you know our vision is that at least आपको हम वहाँ तक पहुँचा पाएँ जिसके बाद आपको बच्चे सिर्फ mock exam practice करना है और उसका review हमसे लेना है कि you know ये चीजें improve करो और फिर exam में जाके band बजानी है. तो ये उस स्टेज तक पहुंचने के लिए यू नो सिलेबस एरिया सेशंस, दोस कॉम्प्रिहेंसिव नोट्स एंड नोट्स पे मैं ये बोलूंगा श्रेया कि हमारा इंटेंट ये रहता है कि आपको बच्चे कोई टेक्स्ट बुक लेनी ही ना पड़े, कि नोट्स इतने कॉम्प्रिहेंसिव हो कि आपको टेक्स्ट बुक ना लेनी पड़े, आप नोट्स पढ़ो बिकॉज जूस नोट्स हैं, कॉन्टेंट है जो आपको चाहिए. मैं आपको वो गीता का ज्ञान नहीं देने वाला हूँ इतना सारा जो आप पढ़ ना पाए उस एट दैट पॉइंट इन टाइम. मोस्ट रिलेवेंट जो आपके लिए चीजें हैं वो उन नोट्स में आती हैं एंड ऑफकोर्स coupled up with the revision boot camp or the video exam kit as we may want to call it or video question marathon, you know, whatever that name is, aap wo practice karte ho, uske baad CV seekhte ho and then you know aap ek ya do mock dete ho, hum do hamesha se bolte hain ki do to dene hi chahiye, ab wo mock dete ho, then you know the confidence level that you have is something you know to realist and you know Shreya coming this from you is very very I would say very relishing to our ears in terms of you know how did you felt about it. अब शेयर मैं यू नो ये तो बच्चे एग्जाम से पहले की प्रिपरेशन का कि यू नो आपने ऐसे से प्रिपेयर किया और मुझे बहुत अच्छा लगा जब आपने वो टाइम मैनेजमेंट पे बोला कि मुझे एक्चुअली मैं बैकवर्ड कैलकुलेट करना है कि मेरे पास इतने दिन हैं, मैं इसको ऐसे कंपार्टमेंटलाइज करूंगी कि इतने दिन तक ये खत्म हो जाना चाहिए, फिर ये हो जाना चाहिए, फिर ये हो जाना चाहिए. कभी ऐसे हुआ है श्रेया कि रोल ओवर हो गया हो कि नहीं पूरा हो पाया, आगे चला गया, या यू हैव बीन वेरी सैक्लोसेंट इन टर्म्स ऑफ यू नो होना है तो होना है बिकॉज मेरे से कई बार ऊपर नीचे काफी हो जाता है. सर इट हैपेंस बिकॉज अनसर्टेन है कि अगर कुछ नहीं हम कर पाते हैं, कभी कोई वर्क आ जाता है या मन ही नहीं होता कभी कभी करने का. सो ऑलवेज लाइक आई फील कि जब आप क्लासेस डिसाइड कर रहे होते टाइम तो उसमें थोड़ा सा टाइम गैप इस चीज का इंक्लूड करके चलो. लाइक आई नो दैट इन 30 डेज आई कैन कवर अप बट मुझे पता है कि थोड़ा ऊपर नीचे हो जाएगा, सो आई विल टेक 35 डेज फॉर दैट. So I have to cover it in 35 days. So I'll make sure that in 35 days it is completed. Even if one day is missing out, then I have to cover it. So ho jata hai like because it happens ki ek din mein agar jo aapne target set kiya tha wo nahi hoga, to wo lag ho jayega. Second day aapke paas burden usse zyada ho jayega. Aur agar wo din bhi agar aapne chhod diya, to wo burden badhta chala jata hai. To hume ye cheez to nahi karni hai. We have to do it. जो हमने टारगेट सेट किया है, बट एक कवर अप टाइम हम लेकर चलते हैं, हम लेकर चलना चाहिए जिससे कि कवर अप भी हो जाएगा एंड आपको ये भी नहीं लगेगा, टेंशन भी नहीं होगा कि हमने आज नहीं किया है तो फिर क्या होगा. तो उसके लिए भी हमें नर्वस नहीं होना क्योंकि उसमें भी फिर एग्जाम्स में प्रॉब्लम आ सकता है. कहीं ना कहीं तो वैसे भी रोल ओवर होता ही है और सब चीजें ऑफ कोर्स नहीं हो सकती हैं, तो यू नो विद यू ऑन दैट. श्रेया ये तो हुआ बच्चे यू नो मेरा प्री एग्जाम की तैयारी कि मेरा एग्जाम है सर दिसंबर में, मैंने उसकी तैयारी कैसे करनी थी, चलो बच्चों ऐसे ऐसे समझा, ये किया, ये चीजें करी हमने, इन इन चीजों को कवर किया एंड ऑफ कोर्स तैयारी करके हम लोग वहां पहुंचे. अब बच्चे हम आते हैं कि एग्जाम डे पे श्रेया ने क्या क्या चीजों का ध्यान रखा,
बिकॉज ये ना बहुत सारे बच्चों के लिए समस्या है कि सर सीवी एग्जाम होता है, एग्जाम फ्रॉम होम होता है, सर इतना कॉम्प्लेक्स लगता है सर कि यू नो कैसे होगा, मॉनिटरिंग भी सर ऑनलाइन होती है, तो यू नो रियली नीड हेल्प इन टर्म्स ऑफ थिंकिंग थ्रू कि मुझे किस किस चीज का उस दिन ध्यान रखना है. एंड देन यू नो वन इज ऑफकोर्स लॉजिस्टिक्स पीस, तो आप उस पर भी थोड़ा सा बताओ लॉजिस्टिक्स पे. और फिर यू नो इट विल बी गुड टू टॉक ऑन फ्यू थिंग्स कि एग्जाम डे पे आपने कैलकुलेटर कौन सा रखा, आपने व्हाइट शीट रखी थी, प्लेन व्हाइट शीट, बॉटल कौन सी रखी थी, यू नो आई थिंक दो स्मॉल स्मॉल लॉजिस्टिक्स, बट वो ना बच्चों के लिए बड़े हेल्पफुल होते हैं बेटे. तो यू नो व्हेनेवर आई टॉक टू एनी स्टूडेंट हु हैज गिवन द एग्जाम, माय फर्स्ट थिंग इज टू आस्क देम कि एग्जाम डे पे क्या हुआ था बेटे वो बताओ, बिकॉज कई बच्चों का ना किसी कारण से एग्जाम कैंसिल हो जाता है बिकॉज कभी इंटरनेट अच्छा नहीं है या कभी कोई सिस्टम प्रॉब्लम आ गया. तो ये बच्चों को ना जान के बहुत यू नो उत्सुकता बहुत होती है कि क्या ऐसा करें वो कि उनके साथ कोई प्रॉब्लम ना आए. यस सर, इट हैपेंस, लाइक नर्वसनेस एग्जाम्स की तो हमेशा से रही है सारे स्टूडेंट्स को, तो वो रहती है. बट एग्जाम टाइम ही वो टाइम होता है जहाँ नर्वस नहीं होना, क्योंकि अगर हम नर्वस हो जाते तो बहुत सारी चीजें हैं हमने पढ़ी हुई होती हैं और सब भूल जाते हैं. एंड दैट्स द थिंग कि बहुत सारे स्टूडेंट्स की कंप्लेन रहती है कि हमारे मार्क्स आ सकते थे बट नहीं आ पाए. सो फर्स्ट ऑफ ऑल ये हमें ध्यान रखना है कि नर्वस तो बिल्कुल नहीं होना है. और नर्वस क्यों नहीं होंगे, क्योंकि अगर हमें सारी चीजें पहले से ही माइंड में प्रिपेयर्ड होती है ना, तो उस टाइम नर्वसनेस नहीं होती है. तो वो चीज का ध्यान रखना है, पहले से ही हमें प्रिपेयर्ड रहना है एग्जाम्स के लिए. तो एग्जाम्स के प्रिपरेशन में फर्स्ट ऑफ ऑल सीवी जो एक न्यू थिंग है और उसका स्टूडेंट्स को डर हो, तो उसके लिए आप पहले से ही सेशंस देख सकते हो. तो कंप्यूटर बेस्ड सेशंस में क्या होता है, अंडरस्टैंड एवरीथिंग. ACCA की वेबसाइट पे जाकर भी आप प्रैक्टिस कर सकते हो, यू कैन प्रैक्टिस एवरीथिंग. फंक्शंस देख लो सारे कैसे होते हैं. सो आई डिड दैट एवरीथिंग. एंड देन ऑन द एग्जाम डे, लाइक डू द रिविजन पार्ट ओनली फॉर दोज टॉपिक्स दैट यू आर फाइंडिंग डिफिकल्ट. राइट, आपने इतना सारा पढ़ाई किया, आप सारा कवर अप कर चुके हो, बट एग्जाम डे में वी हैव जस्ट वन डे टाइम. सो वन डे में सारा रिविजन वापस से पूरा एक एक कॉन्सेप्ट का हम नहीं कर सकते. सो हैव दैट मच कॉन्फिडेंस दैट आई हैव प्रिपेयर्ड वेल. एंड जो भी टॉपिक्स आपने डिफिकल्ट लगे थे, आपने टिक किए थे फॉर द एग्जाम डे, गो थ्रू दोज टॉपिक्स ओनली. गो थ्रू सम ऑफ द क्वेश्चंस फ्रॉम सेक्शन ए बी सी. एंड इफ यू आर नॉट कॉन्फिडेंट अबाउट सेक्शन सी क्वेश्चंस, देन गो थ्रू दैट सेक्शन सी क्वेश्चंस, प्रैक्टिस इट बिफोर द एग्जाम्स. And that's it. Don't do everything before the exam day. So, और logistics just... की बात करूं अगर मैं श्रेया, अगर मैं logistics पे आऊं कि अब चलो मैं आ गया, मैंने revision भी कर ली, अब मैं exam room में enter करने वाला. Yes, sir. exam room में enter करती हैं, उससे पहले internet से related श्रेया ने क्या देखा हुआ था या क्या किया हुआ था, फिर let's say आपने exam लेते हुए breaks कितने लिए या नहीं लिए, अगर मैं उस logistics की बात करना शुरू हूं तो वो थोड़ा उस पे बताइए प्लीज. सर जैसे मैंने थोड़ा बहुत इंटरनेट के इश्यूज रहते हैं, सो यू कैन चेक फॉर दैट बिफोर द एग्जाम कि कोई इंटरनेट के इश्यूज ना हो. हैव सम अल्टरनेटिव्स कि अगर ये प्रॉब्लम आ जाएगी तो हम क्या करेंगे. सो थिंक अबाउट दैट बिफोर द एग्जाम ओनली. एंड देन आफ्टर दैट कुछ चीजें थी, जैसे कुछ मुझे बात पहले से पता चल गई थी. फॉर एग्जाम्पल कि एग्जाम में जब लास्ट में स्क्रीन आती है, आपने एग्जाम कंप्लीट कर लिया होता है, सो डोंट प्रेस द एग्जिट बटन. जब आपको पूरा टाइमिंग फिनिश अप हो जाएगा एंड देन यू हैव टू एग्जिट थिंग, सो डोंट डू दैट. सो वो कुछ चीजें थी जैसे कि क्या होता है, एग्जिट ही हो जाता है एग्जाम एंड आपको फिर वापस देने के लिए बहुत प्रॉब्लम आती है एग्जाम देने में. सो ये कुछ छोटी छोटी चीजें होती हैं. सो यू कैन वॉच द वीडियोज फॉर दैट कि हम एग्जाम डे पर आपको कौन कौन सी बातों का ध्यान रखना है, उसके लिए आप पहले से प्रिपेयर हो सकते हो. एंड देन एग्जाम में कोई प्रॉब्लम नहीं था, लाइक यू कैन यूज योर ओन कैलकुलेटर एज वेल. सो मैं अपना कैलकुलेटर लेकर गई थी बिकॉज स्क्रीन कैलकुलेटर से प्रॉब्लम आ सकता है. सो ब्रिंग दैट कैलकुलेटर. तो आपने मैनुअल कैलकुलेटर लिया था, नॉर्मल कैलकुलेटर? यस सर, या वी कैन यूज द नॉर्मल कैलकुलेटर. और आपने एग्जामिनर को बताया था कि मैं ये कैलकुलेटर ले रही हूं एंड इज दिस फाइन समथिंग दैट? या यस सर, वी कैन यूज अ सिंपल कैलकुलेटर, बट स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम तब आएगा जब कुछ क्वेश्चंस होते हैं, लाइक वी हैव टू यूज द लॉग फंक्शंस और द इनवर्स फंक्शंस लाइक दैट. सो फॉर दैट द स्क्रीन कैलकुलेटर इज देयर
that is a scientific calculator. So we can do one or two questions calculations using that one. But jab haath set hota hai, like apne calculator se, to usse hum confidence rehta hai. So we can use apna wala calculator jo hum lekar gaye hain for everything. But kuch ek do calculations hai that we feel ki hamare calculator se I'm getting some problem. So wo easily hum screen calculator use kar sakte hain. So uske liye koi problem nahi aata. कोई ब्रेक लिया था आपने within exam, as an exam देते समय कोई ब्रेक लिया था? सर ब्रेक तो नहीं लिया था मैंने during the exam, because मतलब I didn't need anything like that, so I was focused on कि मुझे 3 hours में just I have to focus on the exam and nothing else. कोई कोई rough sheet भी रखी थी अपने पास as in कि plain sheet भी रखी थी? Yes sir, we can take one blank sheet and one pen. So to do all the calculations, or जो भी आप calculations करते जा रहे हो साथ साथ आप लिख सकते हो like this is the question number I have done here. So there is no problem in doing the calculations. Like there is a notepad provided on the screen where we can do all the calculations. We can write the important notes. But difficult लगता है कि हम लिखेंगे screen पर और उसमें time जाएगा और इतनी practice नहीं होती. So we can easily write each and everything on the sheet of paper. There is no problem in that. We have the calculator, we have the sheet with us. तो मैं इसको शायद ऐसे पूछना चाह रहा था बेटे कि जब आप रूम के अंदर एंटर करते हैं, जब आप एग्जाम, क्योंकि ना ये बहुत बड़ा फोबिया है जो बच्चों में कहीं ना कहीं होता है कि मैंने एग्जाम देना है, सीबी में देना है, मेरे को इंटरनेट, चलो आपने बोला इंटरनेट का बैकअप सोच लो, मेरे को इन्वर्टर सोचना है, मेरे को शायद 2 connections इंटरनेट के लेने हैं, मैं ऐसा कुछ प्लान कर लेता हूँ. अब मैं रूम के अंदर गया, मैं रूम के अंदर जाता हूँ तो यू नो देयर आर इंस्ट्रक्शंस कि आप जो बॉटल लेंगे वो ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए, उस पर कोई स्टिकर नहीं होना चाहिए, यू नो इस तरह की इंस्ट्रक्शंस हैं. फिर आपके पास एक कैलकुलेटर होना चाहिए, आपके पास कुछ व्हाइट शीट्स होनी चाहिए, एक पेन होना चाहिए जो मैं एग्जामिनर को दिखा देता हूँ टू स्टार्ट विद कि ये रहा, इसके अलावा कुछ नहीं है मेरे पास. एंड मे बी एग्जामिनर वॉन्ट्स टू सी द रूम, तो मुझे कैमरा घुमा के उसको दिखाना भी पड़ता है कि सब ठीक है. ठीक, ये सब आपने शायद किया होगा. एंड यू नो इफ अगर कोई ऐसी चीज़ है जो मैं मिस आउट कर रहा हूँ तो उसके जरूर एड ऑन करो कि यू नो सर मैंने ये भी किया था जो आप नहीं बता रहे हो. तो ये आपने सब किया या कर लिया. अब उसके बाद एग्जाम देते समय अगर कोई प्रॉब्लम आता है तो आप एग्जाम, आप जो इन्विजिलेटर है उससे बात कर पाते हैं किसी तरह से? सर एक्चुअली ना मैंने सेंटर बेस्ड एग्जाम्स ही दिए हैं फॉर एफएमएनपी. आई हैवंट दैट, सॉरी, माय बैड, माय बैड, सॉरी, आई डिडंट न्यू दैट, यू नो दैट यू हैव गिवन द सेंटर बेस्ड एग्जाम. ओके, I went to Delhi to give the exams, both of them. तो आप दिल्ली से हो बेटे या आप दिल्ली के बाहर से हो? आप दिल्ली से नहीं हो? No sir, sir I'm from Agra. Oh, okay. The yes. City of Taj Mahal. Okay, very nice. Yes, sir. All right. So, you know, again, you know, I was just sharing, since I was talking on that, I was just sharing few of the experiences that I've had with various students. कि ये एक modality रहती है, जैसे आप अपने घर से दे रहे हो तो of course internet का श्योर कर लो कि इंटरनेट की प्रॉब्लम ना आए. और आप भी श्रेया अगर कभी घर से दोगे तो ये चीजें शायद आप देखोगे, यू नो कि ये चीजें आती हैं. तो इंटरनेट सिक्योर कर लेना, प्लस रूम के अंदर बॉटल आपकी प्लेन होनी चाहिए, ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए, प्लस आपके नोट जो आप नोट्स लेके जा रहे हो व्हाइट पेपर पेन होना चाहिए. एंड ऑफ कोर्स आप कैमरा पे इन्विजिलेटर को दिखा देते हो. दैट्स व्हाट वी हैव सीन एंड वी हैव बीन गाइडिंग पीपल एंड वी हैव हर्ड एज अ फीडबैक आल्सो फ्रॉम द स्टूडेंट्स दैट दिस इज हाउ वन शुड बी डूइंग. एंड ऑफ कोर्स आप विजिलेटर से चैट भी कर सकते हो, अगर कोई आपको कंसर्न आ रहा है तो आप उससे चैट कर लेते हो, इन टर्म्स ऑफ यू नो दिस इज व्हाट इट इज एंड यू नो एनीथिंग दैट यू हैव एज अ क्वेश्चन यू कैन आस्क हिम एंड सो ऑन सो फोर्थ. सो दीस आर थिंग्स दैट यू यू नो ऑफ कोर्स. बट अगर आप सेंटर बेस में जाते हो तो ये यू नो ऑल ऑफ दीस थिंग्स आर ड्यूली टेकन केयर देमसेल्व्स बिकॉज सेंटर ये चीजें देख लेता है. अगर आप सीबी देखते हो तो ये सारी चीजें जरूर सामने आती हैं. तो आपने सेंटर बेस दिया तो ये प्रॉब्लम्स तो आपको आई नहीं, इस तरह की कोई प्रॉब्लम कोई एक्सपीरियंस नहीं है, मतलब लाइक फॉर द रिमोट बेस्ड एग्जाम. All right. So, Shreya, any last thing that you would want to suggest to the students that they should be, you know, really, really doing to get something like 81 and 74 in the skill level subjects? Sir, important thing is to plan everything out. Like, don't feel nervous about any subject that you pick up. So, understand everything. Aur sari cheeze aapko likh ke rakhni hai, plan out everything that you have to do. And from the day that you start studying, so keep just one thing in your mind. I have to do my best.
सो डेली जब मैं मॉर्निंग में जब उठती थी ना तो आई हैड दिस थॉट इन माई माइंड लाइक आई हैव टू डू बेटर आई हैव टू डू दिस आई हैव टू स्कोर वेल सो आई यूज टू इमेजिन दिस लाइक आई हैव गॉट द रिजल्ट्स आई हैव गॉट दीज मच मार्क्स सो दिस पॉजिटिव थिंकिंग इज रियली वेरी इंपॉर्टेंट सो डोंट feel any thing like don't feel nervous about it be confident because it's not difficult exam day pe bhi nervousness hoti hai ya hame acche marks nahi milenge to uska reason hai kya ye ki humne planning nahi kiya hoga acche se aur humne confidence nahi rakha hoga apne mein but if these two things are there then we can surely get good marks anybody yeah. can get Very right. And I completely agree with that. I think, you know, I always say that in order to do well in anything, what you really need is the right strategy for it and then yes. the right implementation of it. Yes. So, agar koi bhi cheez theek nahi hai, right strategy bhi agar theek nahi hai, toh bhi success nahi milegi. Implementation agar theek nahi hai, toh bhi success nahi milega. So, plan theek se karo aur usko theek se implement karo. Implement. Main shayad ek word aur add karunga. Sachai se implement karo. Aray bhai, apne se toh sachche roh. Aur kisi se nahi bhi rehna hai. Toh apne se toh sachche roh. Ki jo main de raha hoon, at least main best doon. Aur best tarike se doon. And ek belief ke saath teacher ko follow karo. And I relish saying this, that students across the globe have been benefited, you know, by the philosophy that we have been following with this, which is like the syllabus area sessions and then the revision boot camp that has the video exam kit and then the revisions and then the mock exam with the detailed performance review. And of course, alongside the CV exam training that we provide has been helpful to so many students. So, uska benefit uthao, end-to-end usko cover karo and rock the floor like what the Shreya is doing. And of course, Shreya, ab to coffee due ho hi gayi hai. और एंड ऑफ कोर्स अब लॉकडाउन भी खुल गया है तो अब कॉफी तो बनती है तो ऑफ कोर्स व्हेनेवर आई एम देयर नेक्स्ट टाइम इन आगरा और दिशा मैम इज देयर और विष्णु सर इज देयर वी आर सर्टेनली हैविंग अ कप ऑफ कॉफी विद यू श्योरली सर थैंक यू सो मच सर थैंक यू सो मच लाइक होता है ना बहुत सारी चीजें हैं आपने इतना मेहनत किया है आपने प्रोवाइड किया है हमें सारी गाइडेंस सारी क्लासेस इट्स लाइक अप टू अस कि बस हमें देखना है वो सारा हार्ड वर्क लाइक टीचर्स ने ऑलरेडी किया होता है हमारे लिए हमें बस फॉलो करना होता है एंड देन वी कैन अचीव व्हाट वी हैव टू अचीव वी कैन श्योरली अचीव दैट एंड बी द प्राउड फिनट्रैमर्स यस सर थैंक यू वेरी मच रिया एंड आई रियली लुक फॉरवर्ड फॉर द यू नो फॉर कमिंग हैविंग मोर सच मीटिंग्स एंड चैट्स विद यू फॉर वेरियस अदर सब्जेक्ट्स एट द स्किल एंड देन एट द प्रोफेशनल लेवल एंड देन यू बीइंग द यू नो ACCA You should be certainly walking to us and, you know, of course, we should be working together for sure. Thank you very much, Shreya, for joining us. And it was a pleasure, my buddy, to have you here. I look forward to seeing you more and wish you all the success. Thank you so much, sir. Thank you. It was really very, very good. I'm really, very happy. Thank you so much. Thank you. Seems you're liking the video. If yes, then why don't you subscribe to our channel, Fintram Global, to keep getting all these videos and the updates. Do press the like button, my friend. It really motivates us, and share it with all your friends.